हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हमारा डॉन ब्लॉग में आपका स्वागत करता है। और हमारे सभी यूट्यूबर भाई कैसे हैं। जैसा कि आप ये मेरे पीछे मकबरा देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा। मैं अभी इसके अंदर जाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसके अंदर क्या है। तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो मैं अभी आपको ले चलता हूँ, आप लोग वीडियो को पूरी देखिए। बाय बाय दोस्तों।